हेलो यूट्यूब, क्या हाल है सब दोस्तों मैं आज आपको सैमसंग टॉप T55 के बारे में बताता हूँ कि कैसे इसकी बैटरी चेंज करते हैं। सबसे पहले आप इसका सिम कार्ड और मेमोरी कार्ड निकाल लें। इसका सिम कार्ड और मेमोरी कार्ड निकाल लिया है, उसके बाद आप इसको इसकी मदद से इधर से यहाँ से टैबलेट के प्लास्टिक को बाहर निकालते जाएं और टैबलेट खुलती जाएगी। ये देखें, इसकी मदद से ये देखें, मैंने खोल दिया है। बैटरी इसकी बहुत इजी है। यहाँ से इसको निकाल लें और ये स्ट्रिप बाहर निकाल लें। ये और बैटरी इसकी आराम के साथ आप उतार सकते हैं। उसके लिए भी आपको इसकी मदद की ज़रूरत पड़ेगी। इसको आप इस तरह से डालें और बैटरी को आराम से उठा लें। देखें, ये देखें, ये बैटरी नई लगा दी मैंने। ठीक, अब इसको यहाँ पे स्ट्रिप डाल के इसको बंद कर दे। बहुत ईजी है। मेरी वीडियो देखने का शुक्रिया। मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब भी करें।